राज गैप रखना है, ठीक है? लेट्स गो। ओके गाइस, so this is our track to Meadows. Yes, I was told not to use clutch quite often, but not clutch to the fun. First gear. So this is my first off-road track. I have to be very careful. First track is this guy. I cannot see him. Careful with these rocky stones. हमारा प्लान ये है कि हमने यहाँ से टाटू विलेज तक जाना है। रोका बहुत था बहुत लोगों ने कि रायकोट में स्टे करें और वहाँ से आप जीप सुबह लेके चले जाएं, लेकिन भाई शौक का कोई मोल नहीं। आई वांटेड टू डू इट ऑन माय बाइक। इट इज़ ऑल्सो अ टेस्ट ऑफ GS 150। आई डोंट मेक माई ओपिनियंस बेस्ड ऑन व्हाट अदर्स से। GS, you have to prove yourself. So don't do other. सबसे पहले मुझे इस ट्रैक को लेने के लिए बहुत कांटेक्ट करने पड़े थे मुझे काफ़ी लोगों को। तो एक भाई है वहाँ से बलूचिस्तान से, उनका चैनल का नाम है नाजी ब्लॉग। या दैट वाज एन ऑसम ब्लॉग एक्चुअली, दैट पुश्ड मी टू टेक माय GS देयर। उन्होंने मुझे एक चीज़ एडवाइस की थी कि यार किसी को बताना ना यहाँ पे, इवन रायकोट में भी, कि यू गाइस आर हैविंग प्लान टुवर्ड्स मेडोज, क्योंकि इनका GS वालों के साथ होता है और ये क्या कहते हैं कि एक तो आपको बहुत डिस्करेज करते हैं कि आपकी बाइक नहीं जा सकती, रास्ता बहुत ख़तरनाक है, और वो इवन यहाँ पे खड़े भी होते हैं जो स्टॉप पे, शुक्र है हमारी दफ़ा खड़े भी हैं, और वो आपको रोकते हैं और जाने नहीं देते हैं।
और कहते हैं कि भाई आपने अगर जाना है ना तो आप जीप ट्रैक से जाएँ। तो थैंक यू सो मच नियाज़ भाई, इट रियली वर्कड आउट। तो सुबह मैंने इवन फराज को भी मना किया, यार फराज किसी के साथ शेयर नहीं करना तूने कि हम किसी इवन टूरिस्ट के साथ चलें, क्योंकि मैं इस ट्रैक को जीप पे नहीं करना चाहता था। दैट्स इट। इतनी दूर से आए हैं स्पेशली बाइकिंग के लिए, और ये भी अगर हम करते क्या नाम है जीप पे तो फिर अलग आते। So this is considered as the world's second toughest track. Let's see. Raj पीछे रह गया. He is a bit careful regarding a lot many things. क्या घड़ी गिरी है? स्टिक या घड़ी? स्टिक? अच्छा ये गिरी है, ठीक है। Faraz was telling me that he dropped the stick somewhere. So this is the terrain, rocky mountains. इनको देख के तो वहशत ही आती है। I hope he gets this stick. Nanga Parbat, here we come. मुझे अहमद भाई ने भी रोका था कि वो मतलब व्हाट अ बाइकर ही इज, कि यार ना लेना ये ट्रैक, रायकोट में रुको, अगर लेना ही है तो कराकोरम पूरा करके आओ। आई हैव बीन टू कराकोरम लॉ मैनी टाइम्स। मैं इतनी गर्मी में नहीं करना चाह रहा था वो वहाँ पे, तो मुझे करना था इस पे अपनी बाइक पे, और इंशाल्लाह इसी पे करेंगे। बाकी चीज़ें तो चेक। और यार एक चीज़ बस आप लोगों के साथ है, राइट नाउ इट्स वेरी हॉट इन हियर बट आई एम यूजिंग माई गियर, माई जैकेट, इट्स वेरी हॉट ऑलरेडी, लेकिन इवन I've got the knee pads too. ये जैकेट पैडेड है तो इसलिए इंशाल्लाह अगर कोई ऐसा अल्लाह ना करे ऐसा हो तो आई होप इट वुड वर्क आउट। तो अपनी गियर्स के साथ करें ये एडवेंचर्स करें ज़िंदगी में, ज़रूरी है यार ये। वहाँ मैंने जब अपनी पोस्ट लगाई थी ना कराकोरम पे तो मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा था कि यार करो और हमें बताओ, बिकॉज दे वर ऑल्सो इन दैट कन्फ्यूजन कि जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। लोग रोकते हैं, ऊपर से इन्फॉर्मेशन नहीं होती। व्हाट आई वुड सजेस्ट यू, यार कहीं जाओ ना, अपना पूरा प्लान सॉर्ट आउट करके जाओ। उसकी वजह यह है कि यार यहाँ पे यू आर ऑन योर ओन, बहुत ही कम लोग होंगे जो आपको प्रॉपर्ली गाइड करेंगे, वरना कुछ नहीं। सो फाइनली फराज गॉट द स्टिक। नहीं वो आगे होनी है फिर, क्योंकि मैं नीचे आया हूँ ना, मैं वही जहाँ तूने कहा मुझे नहीं मिली। ये आ गया। लाइट जल रही है। हाँ अब इसको ऐसे बांधते हैं, गिरी किसे गई? फ्रंट पे गिरी यार। हाँ जो पहला वही मैंने कहा इतनी देर पहले चढ़ाई के बाद गिरी। तू निकल, चल रुक, चल पीछे कोई बात, चल तू मेरे आगे रह और थोड़ा सा गैप बना के। Raj just told me the sticks were right in the first corner, so he had to go back. शुक्र है हम इधर ही थे। निकल निकल यार तू, ये सीधा जाना है ये।
नहीं नहीं यार, तू शॉर्टकट ना मार, तू सीधा निकल। चल सीधा सीधा। कोई अननेसेसरी रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है और ना ही कोई शॉर्टकट मारने की। जस्ट स्टे ऑन योर कोर्स। Just do not use your clutch. First gear. वो यहाँ फंसा था मेरा ख्याल है। वो जिस भाई ने मुझे बताया था ना, वो यहाँ फंसा था, वो ये थी जगह। हाँ, वो उसने ये शॉर्टकट मारा था। थैंक यू नियाज भाई। Learn from the experiences. Stay with, try new things, but learn from experiences. देखिए, आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे लोग होने चाहिए जो आपको उम्मीद दिलाते रहे। जैसे कई लोगों ने मना किया कि नहीं लेना ये ट्रैक, इस तरह वॉज वन पर्सन। मैंने कहा यार ये नूरी बगून के सामने कुछ भी नहीं है, नूरी टॉप बगून टॉप, चल मारो इसको। लेकिन जस्ट ये गलती हमने किया, वो किया हमने जो हमने इसको सुबह नहीं करने की कोशिश की है। 5 बजे करना सुबह चाहिए था हमें, लेकिन अल्लाह ताला के काम में बेहतरी होती है। और we didn't eat anything. Because late, और आज को चेंज कर रहा था अपना मोबिल ऑयल, और यहाँ पे कोई दुकान नहीं थी, बल्कि ये भी थी हमसे पीछे करवा रहे हैं चाहिए। लेकिन रात को जस्ट वी वांटेड टू रीच डेस्टिनेशन, इट वाज ऑलरेडी टू एट 9 PM, और हम बस सुबह 9 बजे के बाइक राइड कर रहे थे। फिर थोड़ा सा फासला रख, थोड़ा सा फासला रख। हाँ, थोड़ा सा आगे रह। अल्लाह बचाएगा वहाँ पे हमें। जीएस तेरे पे बहुत खर्चा किया है, तुझे बहुत बनाया है दुल्हन की तरह, डिसअपॉइंट ना करे। And let's see how Timson tyres work. मैंने पिछला अपना जो टायर है वो चेंज कर लिया था, वो इसमें पैंथर के लगा हुआ था, तो दोनों पैर जो पीछे से स्टॉक टायर आता है वो तो पैर बहुत ही बुरा होता है, फारग होता है बिल्कुल। तो मैंने वो चेंज कर लिया था। उसकी जगह मैंने जो पिछला टायर है 90-90-18 वो मैंने इसके साथ वो आगे लगा दिया।
जब मैंने वो आगे लगाया तो उसके लिए मुझे मडगार्ड चेंज करना पड़ गया, तो मैंने कर दिया वाई डी और जी वाला। और फिर रह गया पीछे वाला टायर, तो वो मैंने लगाया है 110 चेरिश वाला। पैटर्न बहुत अच्छा था, मुझे बहुत पसंद आया। 50% ऑफ रोडिंग था, 50% ऑन रोडिंग था। ये तो भाई अब पता लगेगा इस बाइक का भी और साइज का भी। Then I would be in a better position to suggest something. I'm not a blind follower. अगर मैंने GS लिया है तो मुझे उसकी तारीफ भी करनी है, राइट? तो ये तो देखते हैं, ये आपके सामने है। और अगर ये हुआ, I actually have both GS 150 and GR 150. Alright. ये आप देख रहे हैं, इतना हम ऊपर चढ़ के आ गए। वो कराकोरम है। Push it. Oh. Keep going. I spent a lot of money on UGS. लीकी मोली से तो कम तुम्हारे अंदर पेट्रोल ऑयल नहीं डलवाया। टाइमली ट्यूनिंग। I don't let anyone else to drive my bike. तो भाई लाज रखी अपनी भी और मेरी भी। खैर अपनी रखनी है दोनों। ये क्या पैदल ही जाएंगे? सामान वो रिकमेंड ही नहीं करते कि आप कभी भी ऐसी चढ़ाई पे 2 बंदे हो, कभी नहीं नहीं, हम 12 लोग हैं, वो जा रहे हैं। नहीं वैसे कह रहा हूँ, आपको नहीं कह रहा हूँ मैं, बाइक्स की बात। मना भी किया इनको कि इट्स नॉट पॉसिबल, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास सामान बहुत ज़्यादा है। और यार क्या लोग हैं यार, अभी के हमें मिले थे 2, वो कह रहे थे हमें आप ऊपर ले जाएं, तो वो पॉसिबल नहीं है। तो 2 तो रिकमेंडेड ही नहीं है पिलियन राइडर, आपके साथ एक पिलियन राइडर रिकमेंडेड नहीं है। आप ऑलरेडी वी आर कैरिंग लगेज जो हमारा है, जो ऊपर लेके जाना है हमने, तो इट वॉन्ट बी पॉसिबल। उनको समझाया भी हमने कि आप ऐसा करें, आप जीप करवा लें, नीचे से जीप अभी आ जाए। तो भाई ये देखो, अगर आप अपने वैसे निकल पड़े हो तो एटलीस्ट टेक सम प्रिकॉशनरी मेजर्स। ऐसे नहीं है कि जस्ट आप निकल गए हो। कि देखें आपके सामने मैंने ऑलरेडी इसी चीज़ को पिन पॉइंट किया कि ये उतनी करो जितनी आप कर सकते हो, क्योंकि आगे जाके दोबारा 3 आवर्स की ड्राइव है, 3 आवर्स की हाइक है, और ये भी करके जाओगे तो बस। क्योंकि सीन ये है कि हम लोग को इतनी खासी कुछ जिम तो करते नहीं है ना ही, हम उससे पहले आके यार नहीं होगा, सॉरी होगा नहीं, लगेज भी काफ़ी है। हम ना तो माउंटेनियस रीजन पे
जाने से पहले कोई प्रैक्टिस करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो हम तो बस चले जाते हैं और वहाँ जाकर वी आर ऑन आवर ओन। जैसे ये भाई लोग थे, ये भी अभी आस्किंग फॉर लिफ्ट, बट इट वाज़न्ट पॉसिबल, बहुत ज़्यादा सामान है। तो इसलिए अब ये वहाँ जाके फिर कैसे हाइक करेंगे इतने थक के। तो शायद आई डोंट थिंक दे वुड कैरी आउट दिस। ये देखें कि उनके दोस्त हैं, बस निकल पड़े हैं। ये मैं आपको इस चीज़ से मना करता हूँ कि यार प्लान करके जाओ, पूछ के जाओ लोगों से। यार सामान बहुत ज़्यादा है। कितना टाइम लगेगा? बहुत है यार, अभी तो आप हुआ कि नहीं? ना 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 पूछ रहा था हाफ हुआ कि नहीं। सी दे डोंट नो कि कितना है। मतलब एक्स्ट्रा रिस्क लेने की क्या ज़रूरत है? 5-6 लोग को जीत करवा लो, पर नहीं, हमें चाहिए एडवेंचर। लो जीता आ गया, फिर चले एडवेंचर। ये मुझे मुश्किल लग रहा है ये वाला। लेट्स सी, मुझे लगता है मुझे ये गुजारना पड़ेगा इससे, और ना ये क्योंकि फराज इधर ही चलता है। Yes, yes, it was difficult. Right, ये हमने थोड़ा सा बाइक्स को अपने सुकून दिया है। हाँ, ये हमारे फराज भाई जिन्होंने बहुत कोशिश की कि हम ये ट्रैक ना लें, लेकिन खींच थ्रू के मैं इनको ले ही आया हूँ। लेकिन भाई इसको साथ लेके जाने के बहुत फ़ायदे हैं। आप टेंशन, ये भाई आपके पूरे काम करते हैं। ये जो मेरे बैग को ये जो बाइंड किया, ये थैंक्स टू फराज। ओह मैन, पूरे रास्ते एक दफ़ा भी नहीं खुला पीछे से भी। जब हम पीछे मानसेरा से आ रहे थे तो लेट्स सी। हाँ जी, मोरल अप। ये चीज़ इंशाल्लाह टाटू विलेज तक करके आएंगे। हाँ हाँ, वो वहाँ पे तू मैंने देखा तू गिरने लगा था नीचे। टायर से क्या हुआ? नहीं, मेरा ख्याल है तूने ना स्लो चला रहा था वहाँ पे। नहीं? अच्छा चल। Come on, yes. Push it. Woo! मुझे कंसर्न है फ्रास का, क्योंकि उसका जो फ्रंट टायर है वो मैंने देखा उसके कट आया हुआ था। As usual, I forgot something. एक ब्रेक ली थी छोटी सी पानी पीने के लिए। वहाँ पे I took off my gloves. मुझे मैंने हेलमेट पहना, I forgot it. शुक्र मुझे पता लग गया।
मैं बाइक खड़ी की, मुझे लगा यहाँ मोड़ने से इट वुड बी अ प्रॉब्लम, तो मैं थोड़ा सा नीचे गया। थैंक यू कारम। एक छोटा सा स्टॉप दिया था हमने, नीचे बहुत चढ़ाई थी नीचे से, हाँ खुद भी ज़रा फटीग, हमने कहा कि बाइक्स को भी थोड़ा सा सुकून। तो यहाँ पे ये लोकल्स हमारी एक दो से बात हुई है, वो कह रहे हैं कि यहाँ से करीब ही है लेट्स सी, क्या आपको बताया कि सबसे बड़ा जब आप जा रहे थे गुस्सा पूछते, हाँ जी बस 10 मिनट ओके। Yeah, देखो, still I won't be making any opinion until I reach the destination. अभी तक फिलहाल it's good. यार देखें, मैंने जब बाइक लेनी थी ना GS150, तो मैंने बहुत रिसर्च किया, लोगों से मिला, यूट्यूबिंग की, अपने यहाँ इर्द गिर्द जो लोग थे, टूरिस्ट थे, ये जो ग्रुप्स हैं, कराकोरम टू द नॉर्थ, पाकिस्तान टूरिज़म, सॉरी, वो जी रहा है वो शायद बादलों के पीछे, खूबसूरत। हाँ जी, तो मैं ये बात कर रहा था कि मैंने ग्रुप्स में देखा पाकिस्तान टूरिज़म टू द नॉर्थ, GS150, YBR125, अगर कोई, और मैंने वहाँ चीज़ एक नोटिस की कि वहाँ पे अगर कोई पूछते हैं ना कि विच बाइक इज़ बेस्ट, तो भाई आपको इस तरह से जवाब आते हैं, GS150, YBR ले लो, CB150 ले लो। वो फ्रैक्शन फिगर्स नहीं बताते, वो बताते नहीं है कि क्यों, किस वजह से। देखिए, एक्चुअली GS150 इज़ नॉट मेंट फॉर ऑफ रोड कम्यूट, ये आपकी नॉर्मल डे लाइफ कम्यूट है, इसके लिए बनी है। सेम इज YBR and CB150। हमने क्या किया, क्योंकि सिंस वी डोंट हैव मच ऑप्शंस,
तो हमने इनको जो है ना टूरिस्ट बाइक्स बनवा लिया। हाँ जी, आ गया। तो ऐसे होता है कि किसी जगह से भी आपको प्रॉपर्ली नहीं मिलेगा। गाइस, यू हैव टू रिसर्च योरसेल्फ। मैं टूरिस्ट है उनसे मिला, एक फॉर्चुनेटली एमल भाई हैं, अमर नाशारी। ही इज़ नॉट इनटू मोटो ब्लॉगिंग, लेकिन बिलीव यू मी, अगर वो मोटो ब्लॉगिंग कर रहे होते ना तो इस टाइम he would be considered as one of the best motor bloggers, क्योंकि एक्चुअली वो बस ये 2-3 दिनों की राइड नहीं करते। वो अगर जाना है तो 20 दिन 25 दिन आधा महीना मिनिमम प्रॉपर उस जगह को एक्सप्लोर करते हैं। I hope we are close, but not sure. अब जैसे यहाँ पे कई लोग मिले, यार अगर आपसे किसी ने कोई वो चीज़ पूछी है तो अल्लाह ताला ने आपको इस काबिल बनाया है कि लोग आपके पास अपना मसला सुलझाने के लिए आए हैं। अगर हम उनको प्रॉपर्ली गाइड नहीं करते हैं तो यार वी आर जस्ट डूइंग द इनजस्टिस नाउ। तो भाई सही मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जाती है। जैसे देखने में आया कि इन ग्रुप्स में, यार ये जो आप फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे आप ग्रुप्स को फॉलो करते हो ना, वहाँ पे इवन ये मरी से या कगान नरान से लोगों ने, जो उनके होटल मैनेजर्स हैं या वहाँ के रहने वाले, वो क्या करते हैं, वो बता देते हैं कि भाई लैंडस्लाइडिंग हो गई है तो उधर ना जाना, इधर आ जाओ। अब एक बेचारा टूरिस्ट है, वो बेचारा ही वॉन्ट्स टू ट्रस्ट पीपल। अब वो इसलिए बनाता है, वो बिल्कुल अपनी फैमिली के साथ बहुत ही मुश्किल है कि कोई अननेसेसरी रिस्क ले। तो बेचारा वो वहाँ से जाने से रहता है। तो व्हाट आई वुड एडवाइस यू अगेन एंड अगेन, मैंने पहले भी काफ़ी इस चीज़ पे स्ट्रेस दिया है कि भाई अगर कहीं जा रहे हो ना तो प्लान करके जाओ। वहाँ आपको बताओ कि आपने किधर जाना है, कितने घंटे का रास्ता है, ऑफ रोड है, ऑन रोड है, होटल्स कैसे हैं वहाँ पे, हाइकिंग है या नहीं है, हाइकिंग कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। जैसे पीछे बच्चे जा रहे थे वो शुरू से ही कि भाई कितना रह गया, हमें ले जाओ साथ, ये मतलब बस निकल पड़े। और नॉट ओनली दिस, यू हैव टू कस्टमाइज योर टूर। बीच में ज़रूरी नहीं है कि यू हैव टू स्टिक टू दैट ओनली प्लान। बेस्ड ऑन द सर्कमस्टांसेस you have to change as well, you have to customize, you have to maneuver, do it. You are spending a lot of money, you are spending the time of your life, क्योंकि ये आपको बार बार नहीं मिलता। ये आपने once in a blue moon ही आना होता है फैमिली। अस्सलाम वालेकुम। मेरा ख्याल है we are just about to reach, अल्लाह करे, Tatu Village. Oh, woo! So finally we have reached the final spot. अगला साल सही पुलिस हाइकिंग भाई